हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। तो गाइस आपको याद होगा मैंने 3 वीडियो बना चुके हैं बजीज के ऊपर अपनी। तो गाइस आज चौथी वीडियो देख लीजिएगा। गाइस ये देखिए, बजीज खाना खा लिए। अभी खाना खाइए, इसके नाक तो कुछ हो गया, पता नहीं क्या हुआ। गाइस इन्होंने अपना अंदर दुका लिया। बजीज को दिखाता हूँ क्या आपको दिख रहा है। यही बजी ठीक है, नाक तो कुछ हो गया। इसके पानी पीने जाइए, बैठने जाइए, अरे पानी पी गई पानी गया। और ये देखिए ये क्या कर रही है, ऐसे पेट फिरा रही थी अपना। करें क्या पीछे लोग गिराई कैसे। गाइस आपने देखा, किसने बोला इन लोग का खाने जो पूरा गिरा दिया बाहर तक। तो आपने भी बजीज पा ली क्या? आपने भी बजीज पा लिया? देखिए बहुत क्यूट सी है। ये से भी देख लीजिए। ये लोग गाय बहुत सुबह चीची कर रही होती हैं। बहुत सुबह चीची कर रही होती है। इतना चीची करती है, इतना चीची करती है, चीची उसमें तक सुनाई देता है। देखिए गाइस अभी भी कर रही चीची, रही। तो गाइस ये देखिए इसका इतना बड़ा गेट है। गाइस मैंने कल ही इसका खाना चेंज किया है क्योंकि इसका कुछ हालत ठीक नहीं लगा था। इसका पानी गंदा हो गया था उसके घर से। इसके नाक पे देख लीजिए, और वो धीरे धीरे ठीक हो रहा है। तो गाइस चैनल को लाइक भी करिएगा, सब्सक्राइब भी करिएगा। गाइस नक्तिजा पे ब्लैक कलर नहीं था पर हो गया, पेंट किया। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय।